मालिक। हाँ बोलो। वो मालिक मार्चिंग कर रहा था। क्यों? अरे उधर थोड़ा काम था तो बोला मार्चिंग करके ले आओ। अरे यार पागल है क्या तू? तो मार्चिंग कर रहा था ना मालिक। हाँ। वो ट्रक मोटर से आवाज आ रही है। कौन सी आवाज? आप जरा सुनिए। हाँ सुनाओ। कौन सी आवाज आ रही है? मालिक ये तो हाइड्रोलिक मैकेनिक ही बता पाएगा कौन सी आवाज आ रही है। तो तू इतना दूर मार्चिंग करने को कौन बोला तेरे को? सुपरवाइजर बोला था। कौन सुपरवाइजर? वो वही जो तुम्हें नहीं पहचान रहा था? हाँ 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 वही। अरे यार तुम लोग तो मिलके मेरी कंपनी की खटिया खड़ी कर दोगे।